आओ समझाता हूँ सीता और गीता की रियल स्टोरी क्या थी। देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसलिए ध्यान से सुनना। सीता और गीता टोटल 4 भाई बहन थे, जिसमें से सीता सबसे बड़ी, गीता सबसे छोटी, जिसमें 2 भाई और थे। देखो सीता की सबसे पहले शादी हो जाती है और उसकी शादी जिसके साथ होती है उसकी फैमिली ऑलरेडी गरीब थी, लेकिन सीता जैसे तैसे करके उसको मैनेज कर लेती है और इस तरह से उन सभी की शादी हो जाती है। लास्ट में गीता की भी। गीता बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी तो उसको अच्छा घर मिल जाता है और उसके पास तो पैसे की भरमार पड़ी थी, लेकिन गलत था सिर्फ उसका हस्बैंड जो कि शराबी और बेवड़ा था। उसके हस्बैंड ने उसकी सारी की सारी प्रॉपर्टी जुए में उड़ा दी, जिस कारण से गीता अपने हस्बैंड को लेकर बाहर काम करने के लिए ले जाती है। जब तक सीता अपनी मेहनत से खून पसीना बहाकर अपने लिए अच्छा खासा पैसा कमा लेती है और ज़मीन भी खरीद लेती है। एक दिन की बात है, सीता और गीता आपस में फ़ोन पर बात कर रही थी। तभी गीता बोलती है, दीदी आप तो अपने घर पर हो और मज़े में हो और आपने पैसे भी अच्छे खासे बना लिए हैं, लेकिन मैं यहाँ पर काम कर रही हूँ। सीता बोलती है, कल मेरा समय खराब था, आज तेरा समय खराब है, ये तो भगवान की लीला है। तू अपना काम दिल से कर, भगवान अच्छा समय लाएगा ज़रूर। गीता बाहर फैक्ट्रियों में काम कर कर के पैसा कमा रही थी। तभी सीता अपने खेतों में पैसे लगाकर अच्छी फसल के लिए वेट कर रही थी। अचानक कुदरत ने पासा पलट दिया और उसके सारे के सारे खेत बर्बाद हो चुके हैं। ये कोई फेक स्टोरी नहीं है, दिस इज़ द रियलिटी ऑफ पंजाब। आज पंजाब में ऐसी हज़ारों सीताओं के खेत बर्बाद हो चुके हैं और घर तक भी।